और यहाँ पर है ना ब्रूनो को ऑयल लगा रहे हैं हम लोग, क्योंकि इसको है ना फिर से फंगस स्टार्ट हो गई है। इसने खुजा लिया होगा और है ना पूरा रैशेस हो गए हैं रेड रेड। तो अब उस पर नारियल का जो तेल होता है ना, उसमें थोड़ा सा कपूर मिला के वो लगा देते हैं, तो उससे काफ़ी जल्दी रिलीफ हो जाता है इसको। मतलब ईचिंग बंद हो जाती है, तो थोड़ा सा सुकून में रहता है। तो इसीलिए वही सब पूरा लगा रही हूँ पैरों पे। पंजों में भी ना थोड़ी सी फंगस हो गई है, मौसम भी एकदम ऐसा हो रहा है ना फंगस वाला, तो इसीलिए तो ये सब अभी मैं इसको लगा दे रही हूँ। अजय आ गए हैं तो लगवा ले रहा है, वरना अकेले तो मुझसे नहीं लगवाता है।